मुझे उन लोगों से बहुत ज्यादा चिढ़ होती है जो हमें हर बात पे टोकती हैं कि आज के जमाने की लड़कियां पता नहीं क्या क्या करेगी। हमारे टाइम पे तो ऐसा नहीं होता था, वैसा नहीं होता था, फलाना नहीं होता था, ढिमकाना नहीं होता था। अरे आंटी जी, आपके जमाने में वो सुविधाएं थी ही नहीं, तो आप करती कैसे हैं? आपके जमाने में बैलगाड़ी चलती थी, लेकिन आज आप कहीं भी जाती हैं तो कार से जाती। आपके जमाने में इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुआ करती थी, लेकिन आज आपको कूलर और एसी के बिना सांस नहीं आती है। आपके जमाने में वो तार वाला फोन भी नहीं हुआ करता था आपके घर में, लेकिन आज आप व्हाट्सएप पे टिक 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 करके हमारी ही चुगलियां करती हैं। तो जब आपने समय के साथ सुविधाओं को अपडेट किया है, तो अपनी सोच में भी अपडेट लाइए और हमें जीने दीजिए।